अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ जो शैम्पू शेयर करने वाली हूँ वो है लव नेचर का कोकोनट ऑयल और वीट से बना हुआ। ये हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है और जिनके बाल बहुत ज़्यादा रफ़ होते हैं और ड्राई हेयर के लिए सबसे बेस्ट प्रोडक्ट है। और ये आपके हेयर को बहुत ज़्यादा सिल्की करता है, हेयर ग्रोथ को बेहतर बनाता है और हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है और आपके बालों को बहुत अच्छे से नरिश करता है। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो